चलिए आज चलते हैं, आज हम लोग खेत जोतते हैं। देखिए ट्रैक्टर के पास एक लड़का कैसे दौड़ते हुए जा रहा है। ये देखिए ये देखिए ये देखिए कल बैठ गया, ये बैठ नहीं रहा है ये। अच्छा हाँ ये देखिए ये दरवाजा खुल गया, ये बैठ जाएगा, जाके भागेगा। हम दूसरे गलत रास्ते पे जा रहे हैं। ये काम ये काम करना नहीं है। अब इसको मैच करेंगे। देखिए मैच हो गया, ये ऐसे ये ये हो गया। अब चलते खेत में, इधर जाना है, देखो इधर जाना है। इधर तो कहाँ जा रहे हैं, देखो कहाँ जा रहे हैं। हाँ इधर जाना है। ये खेत है देखिए ग्रीन कलर का। इस खेत में हम लोग क्या करेंगे, घास डालेंगे। ये देखो भैंस आ रही है। ये देखो कितना अच्छी घास जा रही है। देखो क्या मस्त। ओ अच्छा ये देखो अब यहाँ पे हम लोग ऐसे करेंगे। ये वाह वाह वो झूम झूम झूम। ये ये जा रहा है। स्टीयरिंग काम नहीं कर रहा लगता है। चला चला चला। ओ यहाँ पे छूट गया, यहाँ पे भी अमीन पड़ा हुआ है, यहाँ पे भी घास डालनी है। ये हो गया, इधर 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 ये बचा है, यहाँ पे यहाँ पे।